दोस्तों फिर से स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पे। दोस्तों आज मैं आपके लिए आटे का हलवा लेकर आई हूँ जो कि बहुत ही टेस्टी होता है। और इसका टेस्ट और ये खांसी जुकाम जिसे कोई भी खा सकता है, और क्योंकि ये इसमें सौंठ मिला होता है ये बहुत फ़ायदेमंद है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं ये कैसे बनाते हैं। और ये बहुत हेल्थी रेसिपी है। दोस्तों ये हमारे ड्राई फ्रूट हैं। ड्राई फ्रूट में हमने यहाँ पे किशमिश लिया है, बादाम लिया है, काजू लिया है और मखाने लिया है और सूखा नारियल को काट कर रख लिया है। साथ में हमने इलायची लिया है, काली मिर्च लिया है और सौंफ लिया है। ये देखिए दोस्तों, अब इन सभी इंग्रेडिएंट को हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों हमारे ये ग्राइंड हो चुके हैं। आपको थोड़ा दरदरा ही ग्राइंड करना है। ये देखिए दोस्तों, मैं आपको दिखाती हूँ कितने अच्छे से हमने इसको ग्राइंड किया है। अब दूसरी तरफ दोस्तों हम यहाँ पे एक पैन लेंगे जिसमें हम 2 टेबलस्पून इसमें घी डालेंगे। ये देखिए दोस्तों, हम इसमें 2 टेबलस्पून हमने घी डाल दिया है। अब जैसे ही घी इसमें अच्छे से मेल्ट होगी, अब दूसरी तरफ हम दोस्तों यहाँ पर 1 टेबलस्पून हमने जीरा डाला, 1 कप गेहूं का आटा डाला हमने यहाँ पर। देखिए दोस्तों हम इसको अच्छे से चला रहे हैं। इसमें धीमी धीमी थोड़ी सी खुशबू आने लगी है दोस्तों। अब दोस्तों हम यहाँ पर 1 कटोरी चीनी डालेंगे। मैंने ब्राउन शुगर लिया है, वाइट शुगर लीजिएगा दोस्तों। अब दोस्तों हम यहाँ पर 1 टेबलस्पून के हिसाब से सौंठ पाउडर डालेंगे, जो कि हमने डाल दिया है। और हमने जो ये अपने ड्राई फ्रूट को ग्राइंड किया था वो भी इसमें मिक्स कर देंगे और इसको चलाएंगे दोस्तों। अब दोस्तों हम यहाँ पर 2 गिलास पानी डालेंगे। मैंने 1 गिलास डाल दिया है और 1 गिलास मैं अब डाल दूंगी। ये दोस्तों हमने यहाँ पर 1 गिलास पानी और डाल दिया। हमें 2 गिलास पानी डालना है और इसको अच्छे से चलाना है जिस तरह ये पकने लगता है। अब दोस्तों यहाँ पर हम 1/2 टेबलस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, जो कि मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसको भी अच्छे से चलाएंगे ताकि ये मिक्स हो जाए। ये देखिए दोस्तों, ये बहुत ही अच्छे से पकने लगे हैं। अब इसका थोड़ा गाढ़ा पेस्ट आने लग गया है ऊपर। आप देखिए दोस्तों, मैं इसको जब अच्छे से चलाऊंगी जितना उतना ही इसका पेस्ट गाढ़ा होता जाएगा। अब दोस्तों हम यहाँ पे 1 कटोरी दूध डाल देंगे। ये देखिए दोस्तों, हम इसको अच्छे से चलाएंगे। जितना आप अच्छे से चलाएंगे उतना ही ये पेस्ट आपका हलवा अच्छा सा बनेगा। ये देखिए दोस्तों, ये बहुत ही अच्छे से गाढ़ा हो चुका है। ये देखिए दोस्तों, मैं आपको दिखाती हूँ कितने अच्छे से ये हमारा हलवा गाढ़ा हो चुका है। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों। अब दोस्तों हमारा ये पेस्ट बहुत ही अच्छे से गाढ़ा हो चुका है, जैसे कि आप देख रहे हैं। एकदम दोस्तों सौंठ और ड्राई फ्रूट से बना ये हलवा हमारी हेल्थ के लिए इतना अच्छा है कि जिसे जुकाम खांसी, क्योंकि सौंठ तो आपको पता ही है कि कितना फ़ायदेमंद होता है हमारी हेल्थ के लिए, और ड्राई फ्रूट तो बहुत ही अच्छा होता है। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छे से ये इसका गाढ़ा पेस्ट बन चुका है। देखिए हमारा जो हेल्थी हलवा है वो ऑलमोस्ट तैयार हो गया है। बस अब इसको लो फ्लेम में थोड़ा सा 5 मिनट के लिए पकने देंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा हलवा बहुत ही अच्छे से एकदम खुशबू आने लगी है दोस्तों हमारे हलवे में। देखिए दोस्तों, हमारा जो हलवा है बहुत ही अच्छे से ये तैयार हो चुका है।
तो आप दोस्तों ज़रूर बनाइएगा इसको, जिसको खांसी जुकाम, क्योंकि इसमें काली मिर्ची, सौंठ और ड्राई फ्रूट मिले हैं। तो ये बहुत ही आपको इन सभी बीमारियों से लड़ने में मददगार होगा। ये हलवा दोस्तों बहुत ही हेल्दी है हमारे लिए, क्योंकि अभी ओमिक्रॉन और कोविड का टाइम चल रहा है। जो लोग काढ़ा वगैरह नहीं बनाकर डायरेक्ट पी सकते, वो ये ऐसा हलवा बनाकर भी इसका टेस्ट ले सकते हैं, और प्लस बहुत ही ज़्यादा ये हेल्दी है, ये उससे लड़ने में मदद करेगा। अब दोस्तों हम यहाँ पर इसमें 1 टेबल स्पून घी डाल देंगे और इसमें मिक्स कर देंगे, क्योंकि आपको घी का टेस्ट इतना अच्छा आएगा इस हलवे में कि आप खुद बार बार बनाना पसंद करेंगे। बस दोस्तों ऊपर से फिर आप यहाँ पर ड्राई फ्रूट से इसको डेकोरेट कर दीजिए और इसको प्लेट में सर्व करके खा लीजिए। चलिए दोस्तों आप भी इसको बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसे लगी। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।